हे गाइस, मैं हूं सचिन और आज की इस वीडियो पे हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं इस स्ट्रीमर की जो कि है hTC की तरफ से, जिसका नाम hTC AT522 है। ठीक है, आज की इस वीडियो पे हम इस स्ट्रीमर की अनबॉक्सिंग करेंगे और आपको इस स्ट्रीमर के बारे में बताएंगे। ठीक है, तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। बॉक्स की बात करें तो यहाँ पे सबसे पहले आपको hTC की ब्रांडिंग दिख जाएगी। ठीक उसी तरह बॉक्स के फ्रंट साइड पे आपको यहाँ पे ट्रिमर का लुकआउट दिख जाएगा, जो कि एग्जैक्टली इसके अंदर हमारा ट्रिमर कुछ इस तरीके से ही दिखाई देगा। और यहाँ पे भी आपको सबसे पहले ऊपर ब्रांडिंग दिख जाएगी और नीचे यहाँ पे लिखा है रिचार्जेबल हेयर ट्रिमर, यानी आप इस ट्रिमर को रिचार्ज करके भी यूज कर सकते हो। और यहाँ पे जो इसका मॉडल है वो है AT522। ठीक है, अगर बॉक्स की लेफ्ट साइड की बात करें तो यहाँ पे आपको ट्रिमर के कुछ हाइलाइटेड फीचर्स दिए हैं, जैसे कि यहाँ पे स्टेनलेस स्टील ब्लेड मिलेगा, इसके अंदर आपको बहुत सारे वेरिएबल कटिंग लेंथ मिलेंगे, जिसके थ्रू आप अपनी बियर्ड को अपने मन मुताबिक कट कर सकते हो। और ठीक यहाँ पे आपको पुश टाइप स्विच मिलेगा, जो कि इजी ऑपरेशन। और गाइस यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा है 8 आवर्स चार्ज फॉर 45 मिनट कोडलेस यूज, यानी आप इसे अगर 8 घंटे चार्ज करोगे तो 45 मिनट तक आप इसे इजीली यूज कर सकते हो। गाइस आपको ये ट्रिमर दो कलर में मिलेगा, पहला है ब्लैक एंड दूसरा है ग्रे। ठीक है, तो गाइस बॉक्स की बैक साइड की बात करो तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कुछ इसके हाइलाइटेड फीचर्स दिए हुए हैं। तो ये हो गई बॉक्स की बात। अभी से हम अनबॉक्सिंग करते हैं और आपको ट्रिमर दिखाते हैं। गाइस यहाँ से हम इसे खोलते हैं और इसकी पैकेजिंग काफ़ी सिंपल तरीके से की हुई है, ज़्यादा इसमें कुछ वो नहीं किया गया है। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हमारा ट्रिमर यहाँ पे रखा हुआ है। सबसे पहले हम ट्रिमर को साइड निकालते हैं, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये ट्रिमर मशीन है। ठीक है, इसे साइड में रखते हैं और यहाँ पे हमें कोम्ब मिलता है। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो जो कि 5 नंबर तक आप इसे इजीली यूज़ कर सकते हो। अपने हिसाब से आप अपनी बियर्ड को यहाँ पे रख सकते हो। और ये कोम्ब गुम हो गया तो आपको जल्दी मिलेगा नहीं, बहुत प्रॉब्लम होगा, तो इसे संभाल के यूज़ करें। अगर इसकी क्वालिटी की बात करूँ तो यहाँ पे काफ़ी बिल्ड क्वालिटी इसकी बहुत स्ट्रॉन्ग है, ये काफ़ी अच्छी तरीके से इसे बनाया गया है। ठीक है, तो इसे साइड में रखते हैं और हमें यहाँ पे एक चार्जिंग केबल मिलेगा, आप यहाँ पे देख सकते हो, जिसकी मदद से आप अपने ट्रिमर को चार्ज कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो पिन कुछ इस तरीके से, पता नहीं कौन सा पिन है ये, तो इसी से आपका ट्रिमर चार्ज होगा। ठीक है, इसे साइड में रखते हो और यहाँ पे हमें एक ऑयल मिला है, जो कि कभी कुछ फंस गया तो हम ऑयल को अप्लाई करके इसे आसानी से यूज़ कर सकते हैं। तो ये हो गई बॉक्स के कंटेंट की बात, तो इसे साइड में करते हैं। ठीक है, और बात करते हैं स्टीमर की, तो आप यहाँ पे देख सकते हो तो कुछ इस तरीके से पैक किया गया है। तो इसे हम यहाँ से खोलते हैं, तो आप देख सकते हो ट्रिमर कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। अगर बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो ये हाथ में काफ़ी अच्छी तरीके से बैठता है, जिसकी वजह से आप अपनी बियर्ड को अपने हिसाब से ट्रिम कर सकते हो। ठीक है, और अगर वेट की बात करें तो काफ़ी लाइट वेट है, इतना वजन भी नहीं है। और बात करें यहाँ पे तो आपको यहाँ पे चार्जिंग पोर्ट दिख जाएगा, यहाँ पे आप नीचे देख सकते हो। यहाँ पे हम इस पिन को ऐसे इस तरीके से कुछ लगाएंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे पिन दिया है, आपको सिंपली इसे लगा देना है कुछ इस तरीके से, देन ये फिट हो गया और आपको इसे अपने बोर्ड में लगा देना है। ठीक है, तो इस तरीके से आप इसे चार्जिंग करोगे और जब आप इसे चार्जिंग करोगे तो यहाँ पे एक छोटा सा इंडिकेटर दिया है, जो कि चार्जिंग के टाइम आपको यहाँ पे लाइट शो करेगा। ठीक है, तो इसे हम निकाल देते हैं यहाँ से। और बात करें यहाँ पे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि hTC की ब्रांडिंग दी हुई है और कुछ यहाँ पे फीचर्स लिखे हुए हैं, तो इसे हम निकाल देते हैं यहाँ से। और अगर ये है पावर स्विच, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे चालू हो चुका है, ये चार्ज है पहले से ही ऑलरेडी, यहाँ पे देख सकते चालू हो गया है। और यहाँ पे जो इसके जो ब्लेड से मूविंग कर रहे हैं और ये इजी से बंद हो जाता है, ये यहाँ से चालू होता है कुछ इस तरीके से और बंद हो जाता है। प्राइस की बात करें तो जो मुझे ट्रिमर पड़ा है वो 500 में पड़ा है, मैंने इसे 500 में परचेस किया हुआ है। ठीक है, तो आप अगर आपके कम बजट है, अगर आपको ट्रिमर चाहिए तो आप इसके साथ जा सकते हो, काफ़ी अच्छा ट्रिमर है। सो बस वीडियो में इतना। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करना और इस वीडियो को शेयर करना, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको इस चैनल पर ऐसे टिप्स की वीडियो और आपको न्यू गैजेट्स के अनबॉक्सिंग देखने को मिलते रहेंगे। सो मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर ऑफ ऑल, जय हिंद।